हाय जैसिका, ये जंगल कितना ब्यूटीफुल है एंड ये दरख्त कितना लंबा है। हाँ लिज़ी, यह चिड़िया बहुत अच्छे गाना गा रहे हैं। जैसिका, हम ट्रीज को नहीं काट सकते क्योंकि ये जंगल खत्म हो जाएगा। जानवर भी ये सब का घर है। ये तुम्हें बात पता है ट्रीज कितने ऑक्सीजन देते? मम्मी ने बताया था हमको दरख्त लगाना चाहिए। हमें ना गंदगी भी नहीं फैलानी चाहिए, ये गंदा हो जाएगा पूरा। तुमने सही किया, हमको हिफाजत करनी है। सही कहा, हम उसका ख्याल करेंगे।